नंदपुर रोड रे गोटे कलवर्ट बहुत दिन हेलानी रिपेयरिंग चली एंड बिकॉज ऑफ दैट लोक गुड़ा नानादी समस्या फेस करूचंती जनरल पब्लिक सेटा तो का आखि को दिसु नहीं कि को भी जनरल पब्लिक ठीक प्रोटोकॉल रे कंप्लेन भी देबे नहीं एटा छाड़ंतु बट वर्षा दिन आसिलानी कलभट काम प्रॉपरली सरी नाई आ वर्षा दिन मोर फेवरेट सीजन कहीं सबू पोल पट्टी जो जो काम गुड़ा हो निम्न मानर काम सॉलिड वर्षा पानी बाजिकी भुसुड़ी जाए आउ भासी जाए से वर्षा पानी रे सेतिपाई जितेबले से पानी रे सबू जिनस गुड़ा भासी जाए एमानकर कौ स्तर निम्न मान इंटरनेशनल लेवल रो निम्न मान काम इंटरनेशनल लेवल रो काम करूचंती जना पड़ी जाए बिकॉज ए टिके वर्षा हेकरी जहाँ से लटकी थिला सबू तो भासी गला तापरे से जिनस गुड़ा जो अवशेष गुड़ा भासिला ता सहित जेतिकी कचड़ा गुड़ा से पोल तल रे पड़ीथिला पानी फुल फोर्स रे आसिकरी से कचड़ा गुड़ा को भी टेकी नहीं आमर मशाणी पदा फील्ड रु से पानी गुड़ा भासिकरी से मशाणी पदा फील्ड रो भी बाउंस फाउंस जहाँ जहाँ पड़ीथिला सबू टेकी नहीं राम काराम रो घर आगे जमा है जिनसटा एबे नहीं रेगुलरली चली रही लास्ट ईयर भी होता एबे भी चली तो कंसर्न डिपार्टमेंट दैट इज रोड एंड बिल्डिंग डिपार्टमेंट कौन करुच्ची मुझे बुझातु मत आमर टैक्स पेइंग मनीटा कुआड़े जाउची तार टिके दया करिकी हिसाब दियंतु अधिक किछि कहवा को चाहूनी बट चिंता करूँ ए ठिकादार को जे देला कि जे जो कंसर्न जेई जो कंसर्न इंजीनियर्स गुड़ा इन्वॉल्व अछंती फ्रॉम द गवर्नमेंट ऑफ ओडिशा से माने कौन करुचंती खरा दिन एति गला आसिक चेक करके जाई पारलेनी ए ब्रिजटा गोटे सेंसिटिव स्पॉट लास्ट ईयर भी एठी पानी जो फोर्स रे आसीथिला केमिति कि न आसु केमिति कि रास्ता घाट ठीक रे स्मूथली चालू टिके से माने बुद्धि सुद्धि लगे पारनांती एमिति ही सोई पड़ुचंती कि पब्लिक मनी खाई खाई करी समस्तंक चमड़ा एते मोटा हो गलानी जे केही सुनिया को नाराज अधिक किछि कहवाकू चाहूनी बट दया करिकी ठीक रे काम करंतु न काम कले आज नहले काली people are getting agitated and a fierce revolt will take place against the public servants. वीडियो जदि ठीक लगिला दया करिकी शेयर करंतु फेसबुक पेज रे जदि देखुचंती फेसबुक पेज को फॉलो करंतु यूट्यूब चैनल आकर्षण रोड्स रे जदि देखुचंती आकर्षण रोड्स को सब्सक्राइब करी बेल आइकन को दबांतु टिल देन जय जगन्नाथ।